63 kids dead, the Uttar Pradesh government still in denial. Deaths have not lost because of oxygen supply. CNN News 18 answers Yogi's fake charge. अनुरोध किया था कि सर हमें वाहन की आवश्यकता है ऑक्सीजन के जो सिलेंडर हैं वो जल्दी से हमारे अस्पताल पहुंचने लगे। Five inconvenient facts, zero answers. 4-day-old son, his child was admitted there on the 10th of August. Facts the Yogi government cannot deny anymore. No unfortunate tragedy, the kids murdered. The truth of Gorakhpur horror. Hello everyone, good evening. In less than 24 hours, we celebrate the 70th Independence Day. It's a landmark event, a big moment for all of us. But let's pause for a moment and ask, what do we tell the children of independent India? What should we tell to the infants in Gorakhpur's BRD Medical Hospital's pediatrics ward who are battling for their lives? India has failed its children as the health of the nation is on ventilator support. And Gorakhpur, the epicenter of Japanese encephalitis and AES, which has killed 50,000 children in the last 3 decades, is symbolizing the larger malaise. We will be going to ground zero in just a few minutes. But before that, the headlines this Monday. As a massive cover-up operation begins in Uttar Pradesh, we ask, why wasn't autopsy conducted on these children? Why no judicial probe? Questions that the Yogi government must answer. CNN News 18 exposes the rot in Gorakhpur's BRD Medical College, where 63 children died. There is no health or care because doctors are busy with their own thriving practice. Is this dereliction of duty? And TTV Dinakaran flexes his muscle, holds a massive rally in Madurai, calls the EPS and O Paneer Selvam, both of them power hungry. Over the last 48 hours, blame game is on who should be held responsible and accountable for the deaths of 63 children in Gorakhpur's BRD Medical College Hospital. The Chief Minister of Uttar Pradesh says the guilty will be punished, and these documents that have been accessed by CNN News 18 should now help the administration do its duty well, perhaps. CNN News 18 has accessed documents which nail hospital principal's role. Remember, the principal, Rajiv Mishra's role has been under the scanner. He has been suspended already. These documents clearly show that 3 months ago, in the month of May, Member of Legislative Council C.P. Chand had written a letter addressed to the Principal Secretary of Uttar Pradesh Legislative Council giving multiple instances of corrupt practices involving the principal. Documents show that government promised action against the principal, but nothing was really done. But before we go to our reporters on ground, the President of India, Ramnath Kovind, is going to address the nation on the eve of the Independence Day. That address will begin shortly. We will be going straight to that. मान के कार्य में लगे हुए मेरे प्यारे देशवासियों, स्वतंत्रता के 70 वर्ष पूरे होने के अवसर पर आप सभी को बहुत-बहुत शुभकामनाएं। कल देश आजादी की 70वीं वर्षगांठ मनाने जा रहा है। इस वर्षगांठ की पूर्व संध्या पर मैं आप सबको हार्दिक बधाई देता हूं। 15 अगस्त 1947 को हमारा देश एक स्वतंत्र राष्ट्र बना था। संप्रभुता पाने के साथ-साथ उसी दिन से देश की नियति तय करने की जिम्मेदारी भी ब्रिटिश हुकूमत के हाथों से निकलकर हम भारतवासियों के पास आ गई थी। कुछ लोगों ने इस प्रक्रिया को सत्ता का हस्तांतरण भी कहा था, लेकिन वास्तव में वह केवल सत्ता का हस्तांतरण नहीं था, वह एक बहुत बड़े और व्यापक बदलाव की घड़ी थी, वह हमारे समूचे देश के सपनों के साकार होने का पल था, ऐसे सपने जो हमारे पूर्वजों और स्वतंत्रता सेनानियों ने देखे थे, अब हम एक नए राष्ट्र की कल्पना करने और उसे साकार करने के लिए आजाद थे। हमारे लिए यह समझना बहुत जरूरी है कि स्वतंत्र भारत का उनका सपना हमारे गांव, गरीब और देश के समग्र विकास का सपना था। आजादी के लिए हम उन सभी
अनगिनत स्वतंत्रता सेनानियों के ऋणी हैं जिन्होंने इसके लिए कुर्बानियां दी थी। कित्तूर की रानी चेनम्मा, झांसी की रानी लक्ष्मीबाई, भारत छोड़ो आंदोलन की शहीद मातंगिनी हाजरा जैसी वीरांगनाओं के अनेक उदाहरण हैं। मातंगिनी हाजरा लगभग 70 वर्ष की बुजुर्ग महिला थी। बंगाल के तामलुक में एक शांतिपूर्ण विरोध प्रदर्शन का नेतृत्व करते समय ब्रिटिश हुकूमत ने उन्हें गोली मार दी थी। वंदे मातरम उनके होंठों से निकले आखिरी शब्द थे और भारत की आज़ादी उनके दिल में बसी आखिरी इच्छा। देश के लिए जान की बाजी लगा देने वाले सरदार भगत सिंह, चंद्रशेखर आज़ाद, रामप्रसाद बिस्मिल, अशफाकुल्ला खां तथा बिरसा मुंडा जैसे हजारों स्वतंत्रता सेनानियों को हम कभी नहीं भुला सकते। आज़ादी की लड़ाई की शुरुआत से ही हम सौभाग्यशाली रहे हैं कि देश को राह दिखाने वाले अनेक महापुरुषों और क्रांतिकारियों का हमें आशीर्वाद मिला। उनका उद्देश्य सिर्फ राजनीतिक स्वतंत्रता प्राप्त करना नहीं था। महात्मा गांधी ने समाज और राष्ट्र के चरित्र निर्माण पर बल दिया था। गांधी जी ने जिन सिद्धांतों को अपनाने की बात कही थी वे हमारे लिए आज भी प्रासंगिक हैं। राष्ट्रव्यापी सुधार और संघर्ष के इस अभियान में गांधी जी अकेले नहीं थे। नेताजी सुभाष चंद्र बोस ने जब तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा का आह्वान किया था तो हजारों लाखों भारतवासियों ने उनके नेतृत्व में आज़ादी की लड़ाई लड़ते हुए अपना सब कुछ न्यौछावर कर दिया। नेहरू जी ने हमें सिखाया कि भारत की सदियों पुरानी विरासतें और परंपराएं जिन पर हमें आज भी गर्व है उनका टेक्नोलॉजी के साथ तालमेल संभव है और वे परंपराएं आधुनिक समाज के निर्माण के प्रयासों में सहायक हो सकती हैं। सरदार पटेल ने हमें राष्ट्रीय एकता और अखंडता के महत्व के प्रति जागरूक किया। साथ ही उन्होंने यह भी समझाया कि अनुशासन युक्त राष्ट्रीय चरित्र क्या होता है। बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर ने संविधान के दायरे में रहकर काम करने तथा कानून के शासन की अनिवार्यता के विषय में समझाया। साथ ही उन्होंने शिक्षा के बुनियादी महत्व पर भी जोर दिया। इस प्रकार मैंने देश के कुछ ही महान नेताओं के उदाहरण दिए हैं। मैं आपको और भी बहुत से उदाहरण दे सकता हूँ। हमें जिस पीढ़ी ने स्वतंत्रता दिलाई उसका दायरा बहुत व्यापक था, उसमें बहुत विविधता थी। उसमें महिलाएं भी थीं और पुरुष भी, जो देश के अलग अलग और विभिन्न राजनैतिक और सामाजिक विचारधाराओं का प्रतिनिधित्व करते थे। आज देश के लिए अपने जीवन का बलिदान करने वाले ऐसे वीर स्वतंत्रता सेनानियों से प्रेरणा लेकर आगे बढ़ने का समय है। आज देश के लिए कुछ कर गुजरने की उसी भावना के राष्ट्र निर्माण में सतत जुटे रहने का समय है। नैतिकता पर आधारित नीतियों और योजनाओं को लागू करने पर उनका जोर, एकता और अनुशासन में उनका दृढ़ विश्वास, विरासत और विज्ञान के समन्वय में उनकी आस्था, विधि के अनुसार शासन और शिक्षा को प्रोत्साहन, इन सभी के मूल में नागरिकों और सरकार के बीच साझेदारी की अवधारणा थी। यही साझेदारी हमारे राष्ट्र निर्माण का आधार रही है। नागरिक और सरकार के बीच साझेदारी, व्यक्ति और समाज के बीच साझेदारी, परिवार और एक बड़े समूह के बीच साझेदारी। मेरे प्यारे देशवासियों, अपने बचपन में देखी गई गाँव की एक परंपरा मुझे आज भी याद है। जब किसी परिवार में बेटी का विवाह होता था तो गाँव का हर परिवार अपनी अपनी जिम्मेदारी बांट लेता था और सहयोग करता था। जाति या समुदाय कोई भी हो, वह बेटी उस समय सिर्फ एक परिवार की ही बेटी नहीं बल्कि पूरे गांव की बेटी होती थी। शादी में आने वाले मेहमानों की देखभाल, शादी के अलग अलग कामों की जिम्मेदारी, यह सब पड़ोसी और गांव के सारे लोग आपस में तय कर लेते थे। हर परिवार कोई न कोई मदद जरूर करता था। कोई परिवार शादी के लिए अनाज भेजता था, कोई सब्जियां भेजता था, तो कोई तीसरा परिवार जरूरत की अन्य चीज़ों के साथ पहुँच जाता था। उस समय पूरे गांव में अपनेपन का भाव होता था, साझेदारी का भाव होता था, एक दूसरे की सहायता करने का भाव होता था। यदि आप जरूरत के समय अपने पड़ोसियों की मदद करेंगे तो स्वाभाविक है कि वे भी आपकी जरूरत के समय मदद करने के लिए आगे आएंगे। लेकिन आज
बड़े शहरों में स्थिति बिल्कुल अलग है। बहुत से लोगों को बरसों तक यह भी नहीं मालूम होता कि उनके पड़ोस में कौन रहता है। इसलिए गांव हो या शहर, आज समाज में उसी अपनत्व और साझेदारी की भावना को पुनः जगाने की आवश्यकता है। इससे हमें एक दूसरे की भावनाओं को समझने और उनका सम्मान करने में तथा एक संतुलित, संवेदनशील और सुखी समाज का निर्माण करने में मदद मिलेगी। आज भी एक दूसरे के विचारों का सम्मान करने का भाव, समाज की सेवा का भाव और खुद आगे बढ़कर दूसरों की मदद करने का भाव हमारी रग रग में बसा हुआ है। अनेक व्यक्ति और संगठन गरीबों और वंचितों के लिए चुपचाप और पूरी लगन से काम कर रहे हैं। इनमें से कोई बेसहारा बच्चों के लिए स्कूल चला रहा है, कोई लाचार पशु पक्षियों की सेवा में जुटा है, कोई दूर दराज के इलाकों में आदिवासियों तक पानी पहुंचा रहा है, कोई नदियों और सार्वजनिक स्थानों की सफाई में लगा हुआ है। अपनी धुन में मगन ये सभी राष्ट्र निर्माण में संलग्न हैं। हमें इन सब से प्रेरणा लेनी चाहिए। राष्ट्र निर्माण के लिए ऐसे कर्मठ लोगों के साथ सभी को जुड़ना चाहिए। साथ ही सरकार द्वारा किए जा रहे प्रयासों का लाभ हर तबके तक पहुँचे, इसके लिए एकजुट होकर काम करना चाहिए। इसके लिए नागरिकों और सरकार के बीच साझेदारी महत्वपूर्ण है। सरकार ने स्वच्छ भारत अभियान शुरू किया है, लेकिन भारत को स्वच्छ बनाना हम में से हर एक की जिम्मेदारी है। सरकार शौचालय बना रही है और शौचालयों के निर्माण को प्रोत्साहन दे रही है, लेकिन इन शौचालयों का प्रयोग करना और देश को खुले में शौच से मुक्त कराना हम में से हर एक की जिम्मेदारी है। सरकार देश के संचार ढांचे को मजबूत बना रही है, लेकिन इंटरनेट का सही उद्देश्य के लिए प्रयोग करना, ज्ञान के स्तर में असमानता को समाप्त करना, विकास के नए अवसर पैदा करना, शिक्षा और सूचना की पहुंच बढ़ाना हम में से हर एक की जिम्मेदारी है। सरकार बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ के अभियान को ताकत दे रही है, लेकिन यह सुनिश्चित करना कि हमारी बेटियों के साथ भेदभाव ना हो और वे बेहतर शिक्षा प्राप्त करें हम में से हर एक की जिम्मेदारी है। सरकार कानून बना सकती है और कानून लागू करने की प्रक्रिया को मजबूत कर सकती है, लेकिन कानून का पालन करने वाला नागरिक बनना, कानून का पालन करने वाले समाज का निर्माण करना हम में से हर एक की जिम्मेदारी है। सरकार पारदर्शिता पर जोर दे रही है। सरकार नियुक्तियों और सरकारी खरीद में भ्रष्टाचार समाप्त कर रही है, लेकिन रोजमर्रा की जिंदगी में अपने अंतःकरण को साफ रखते हुए कार्य करना, कार्य संस्कृति को पवित्र बनाए रखना हम में से हर एक की जिम्मेदारी है। सरकार ने टैक्स की प्रणाली को आसान करने के लिए GST को लागू किया है, प्रक्रियाओं को आसान बनाया है, लेकिन इसे अपने हर कामकाज और लेन देन में शामिल करना तथा टैक्स देने में गर्व महसूस करने की भावना को प्रसारित करना हम में से हर एक की जिम्मेदारी है। मुझे खुशी है कि देश की जनता ने GST को सहर्ष स्वीकारा है। सरकार को जो भी राजस्व मिलता है उसका उपयोग राष्ट्र निर्माण के कार्यों में ही होता है। इससे किसी गरीब और पिछड़े को मदद मिलती है, गाँव और शहरों में बुनियादी सुविधाओं का निर्माण होता है और हमारे देश की सीमाओं की सुरक्षा मजबूत होती है। प्यारे देशवासियों, सन 2022 में हमारा देश अपनी आज़ादी के 75 साल पूरे करेगा। तब तक न्यू इंडिया के लिए कुछ महत्वपूर्ण लक्ष्यों को प्राप्त करने का हमारा राष्ट्रीय संकल्प है। जब हम न्यू इंडिया की बात करते हैं तो हम सबके लिए इसका क्या अर्थ होता है? कुछ तो बड़े ही स्पष्ट मापदंड हैं, जैसे हर परिवार के लिए घर, मांग के मुताबिक बिजली, बेहतर सड़कें और संचार के माध्यम, आधुनिक रेल नेटवर्क, तेज और सतत विकास। लेकिन इतना ही काफ़ी नहीं है, यह भी जरूरी है कि न्यू इंडिया हमारे DNA में रचे बसे समग्र मानवतावादी मूल्यों को समाहित करे। ये मानवीय मूल्य हमारे देश की संस्कृति की पहचान है। यह न्यू इंडिया एक ऐसा समाज होना चाहिए जो भविष्य की ओर तेजी से बढ़ने के साथ साथ संवेदनशील भी हो। एक ऐसा संवेदनशील समाज जहां पारंपरिक रूप से वंचित लोग, चाहे वे अनुसूचित जाति के हों,
जनजाति के हों या पिछड़े वर्ग के हों, देश के समग्र प्रक्रिया में सहभागी बने। एक ऐसा संवेदनशील समाज जो उन सभी लोगों को अपने भाइयों और बहनों की तरह गले लगाए जो देश के सीमांत प्रदेशों में रहते हैं और कभी कभी खुद को देश से कटा हुआ महसूस करते हैं। एक ऐसा संवेदनशील समाज जहां अभावग्रस्त बच्चे, बुजुर्ग और बीमार वरिष्ठ नागरिक और गरीब लोग हमारे विचारों के केंद्र में रहें। अपने दिव्यांग भाई बहनों पर हमें विशेष ध्यान देना है और यह देखना है कि उन्हें जीवन के हर क्षेत्र में अन्य नागरिकों की तरह आगे बढ़ने के लिए अधिक से अधिक अवसर मिले। एक ऐसा संवेदनशील और समानता पर आधारित समाज जहां बेटा और बेटी में कोई भेदभाव ना हो, धर्म के आधार पर कोई भेदभाव ना हो। एक ऐसा संवेदनशील समाज जो मानव संसाधन रूपी हमारी पूंजी को समृद्ध करे, जो विश्व स्तरीय शिक्षण संस्थानों में अधिक से अधिक नौजवानों को कम खर्च पर शिक्षा पाने का अवसर देते हुए उन्हें समर्थ बनाए, तथा जहां बेहतर स्वास्थ्य सुविधाएं और कुपोषण एक चुनौती के रूप में न रहे। न्यू इंडिया का अभिप्राय है कि हम जहां पर खड़े हैं वहां से आगे जाएं, तभी हम ऐसे न्यू इंडिया का निर्माण कर पाएंगे जिस पर हम सब गर्व कर सकें। ऐसा न्यू इंडिया जहाँ प्रत्येक भारतीय अपनी क्षमताओं का पूरी तरह विकास और उपयोग करने में इस प्रकार सक्षम हो कि हर भारतवासी सुखी रहे। यह एक ऐसा न्यू इंडिया बने जहां हर व्यक्ति की पूरी क्षमता उजागर हो सके और वह समाज और राष्ट्र के लिए अपना योगदान कर सके। मुझे पूरा भरोसा है कि नागरिकों और सरकार के बीच मजबूत साझेदारी के बल पर न्यू इंडिया के इन लक्ष्यों को हम अवश्य हासिल करेंगे। नोटबंदी के समय जिस तरह आपने असीम धैर्य का परिचय देते हुए काले धन और भ्रष्टाचार के खिलाफ कार्रवाई का समर्थन किया, वह एक जिम्मेदार और संवेदनशील समाज का ही प्रतिबिंब है। नोटबंदी के बाद से देश में ईमानदारी की प्रवृत्ति को बढ़ावा मिला है। ईमानदारी की भावना दिन प्रतिदिन और मजबूत हो, इसके लिए हमें लगातार प्रयास करते रहना होगा। मेरे प्यारे देशवासियों, आधुनिक टेक्नोलॉजी को ज़्यादा से ज़्यादा प्रयोग में लाने की आवश्यकता है। हमें अपने देशवासियों को सशक्त बनाने के लिए टेक्नोलॉजी का प्रयोग करना ही होगा, ताकि एक ही पीढ़ी के दौरान गरीबी को मिटाने का लक्ष्य हासिल किया जा सके। न्यू इंडिया में गरीबी के लिए कोई गुंजाइश नहीं है। आज पूरी दुनिया भारत को सम्मान से देखती है। जलवायु परिवर्तन, प्राकृतिक आपदाओं, आपसी टकराव, मानवीय संकटों और आतंकवाद जैसी कई अंतर्राष्ट्रीय चुनौतियों से निपटने में विश्व पटल पर भारत अहम भूमिका निभा रहा है। विश्व समुदाय की दृष्टि में भारत के सम्मान को और बढ़ाने का एक अवसर है सन 2020 में टोक्यो में होने वाले ओलंपिक खेलों में भारत के प्रदर्शन को प्रभावशाली बनाना। अब से लगभग 3 सालों में हासिल किए जाने वाले इस उद्देश्य को एक राष्ट्रीय मिशन के रूप में लेना चाहिए। सरकारें, खेलकूद से जुड़े संस्थान तथा व्यावसायिक प्रतिष्ठान एकजुट होकर प्रतिभाशाली खिलाड़ियों को आगे लाने, उन्हें विश्व स्तर की सुविधाएं और प्रशिक्षण उपलब्ध कराने में इस तरह से लग जाएं जिससे खिलाड़ियों को अधिक से अधिक सफलता मिल सके। चाहे हम देश में रहें या विदेश में, देश के नागरिक और भारत की संतान होने के नाते हमें हर पल अपने आप से ये सवाल पूछते रहना चाहिए कि हम अपने राष्ट्र का गौरव कैसे बढ़ा सकते हैं। प्यारे देशवासियों, अपने परिवार के बारे में सोचना स्वाभाविक है, लेकिन साथ साथ हमें अपने समग्र समाज के बारे में भी सोचना चाहिए। हमें अपने अंतर्मन की उस आवाज़ पर ज़रूर ध्यान देना चाहिए जो हमसे थोड़ा और अधिक निस्वार्थ होने के लिए कहती है। कर्तव्य पालन से कहीं आगे बढ़ते हुए हमें और अधिक कुछ करने के लिए पुकारती है। अपने बच्चे का लालन पालन करने वाली माँ केवल अपना कर्तव्य नहीं निभाती, वह अद्वितीय समर्पण और निष्ठा का ऐसा उदाहरण प्रस्तुत करती है जिसे शब्दों में व्यक्त करना संभव नहीं है। तपते हुए रेगिस्तानों और ठंडे पहाड़ों की ऊंचाइयों पर हमारी सीमाओं की रक्षा करने वाले हमारे सैनिक केवल अपने कर्तव्य का ही पालन नहीं करते, बल्कि निस्वार्थ भाव से देश की सेवा करते हैं। आतंकवाद और अपराध से मुकाबला करने के लिए
मौत को ललकारते हुए हमें सुरक्षित रखने वाले हमारे पुलिस और अर्धसैनिक बलों के जवान केवल अपने कर्तव्य का ही पालन नहीं करते बल्कि निस्वार्थ भाव से देश की सेवा करते हैं। हमारे किसान देश के किसी दूसरे कोने में रहने वाले अपने उन देशवासियों का पेट भरने के लिए जिन्हें उन्होंने कभी देखा तक नहीं है बेहद मुश्किल हालात में कड़ी मेहनत करते हैं। वे किसान सिर्फ अपना काम ही नहीं करते बल्कि निस्वार्थ भाव से देश की सेवा करते हैं। प्राकृतिक आपदाओं के बाद राहत और बचाव के काम में दिन रात जुटे रहने वाले संवेदनशील नागरिक स्वयंसेवी संस्थाओं से जुड़े लोग सरकारी एजेंसियों में काम करने वाले कर्मचारी केवल अपनी जिम्मेदारी नहीं निभा रहे होते बल्कि वे निस्वार्थ भाव से देश की सेवा करते हैं। क्या हम सब देश की निस्वार्थ सेवा के इस भाव को आत्मसात नहीं कर सकते? मुझे विश्वास है कि हम यह अवश्य कर सकते हैं और हमने ऐसा किया भी है। प्रधानमंत्री की एक अपील पर 1 करोड़ से ज़्यादा परिवारों ने अपनी इच्छा से LPG पर मिलने वाली सब्सिडी छोड़ दी। ऐसा उन परिवारों ने इसलिए किया ताकि एक गरीब के परिवार की रसोई तक गैस सिलेंडर पहुंच सके और उस परिवार की बहू बेटियां मिट्टी के चूल्हे के धुएं से होने वाले आँख और फेफड़े की बीमारियों से बच सकें। मैं सब्सिडी का त्याग करने वाले ऐसे परिवारों को नमन करता हूँ। उन्होंने जो किया वह किसी कानून या सरकारी आदेश का पालन नहीं था। उनके इस फैसले के पीछे उनके अंतर्मन की आवाज़ थी। हमें ऐसे परिवारों से प्रेरणा लेनी चाहिए। हम में से हर एक को समाज में योगदान करने के तरीके खोजते रहना चाहिए। हम में से हर एक को कोई एक ऐसा काम चुनना चाहिए जिससे किसी गरीब की ज़िंदगी में बदलाव आ सके। राष्ट्र निर्माण के लिए सबसे ज़रूरी है कि हम अपनी भावी पीढ़ी पर पूरा ध्यान दें। आर्थिक या सामाजिक सीमाओं के कारण हमारा एक भी बच्चा पीछे न रह जाए। इसलिए मैं राष्ट्र निर्माण में लगे आप सभी लोगों से समाज के गरीब बच्चों की शिक्षा में मदद करने का आग्रह करता हूँ। अपने बच्चे के साथ ही किसी एक और बच्चे की पढ़ाई में भी मदद करें। यह मदद किसी बच्चे का स्कूल में दाखिला करवाना हो सकता है, किसी बच्चे की फीस भरनी हो सकती है या किसी बच्चे के लिए किताबें खरीदना हो सकता है। ज़्यादा नहीं, सिर्फ एक बच्चे के लिए। समाज का हर व्यक्ति निस्वार्थ भाव से ऐसे काम करके राष्ट्र निर्माण में अपनी भूमिका रेखांकित कर सकते हैं। आज भारत महान उपलब्धियों के प्रवेश द्वार पर खड़ा है। अगले कुछ वर्षों में हम एक पूर्ण साक्षर समाज बन जाएंगे। हमें शिक्षा के मापदंड और भी ऊंचे करने होंगे, तभी हम एक पूर्णतया शिक्षित और सुसंस्कृत समाज बन सकेंगे। हम सभी इन लक्ष्यों को पाने के प्रयास में साझीदार हैं। जब हम इन लक्ष्यों को हासिल करेंगे तो हम अपनी आँखों के सामने अपने देश में होता हुआ व्यापक बदलाव देख सकेंगे। इस प्रकार हम इस बदलाव के वाहक बनेंगे। राष्ट्र निर्माण की दिशा में किया गया यह प्रयास ही हम सबकी सच्ची साधना होगी। 2500 वर्ष पहले गौतम बुद्ध ने कहा था, अप दीपो भव, यानी अपना दीपक स्वयं बनो। यदि हम उनकी शिक्षा को अपनाते हुए आगे बढ़ें तो हम सब मिलकर आज़ादी की लड़ाई के दौरान उमड़े जोश और उमंग की भावना के साथ 125 करोड़ दीपक बन सकते हैं। ऐसे दीपक जब एक साथ जलेंगे तो वह उजाला सूर्य के प्रकाश के समान सुसंस्कृत और विकसित भारत के मार्ग को आलोकित करेगा। मैं एक बार पुनः आप सभी को देश की स्वतंत्रता की 70वीं वर्षगांठ की पूर्व संध्या पर हार्दिक शुभकामनाएं देता हूं। जय हिंद, वंदे मातरम। इंडिया 70, द हॉरर ऑफ गोरखपुर ऑफ मैनमेड ट्रेजेडी स्टैंड्स आउट। 63 इन्फेंट्स डेड एंड इन द UPCM's ओन टाउन एपथी किल्ड देम। सिस्टेमिक फेलियर और हैज द एंटायर सिस्टम फेल्ड अस? Failed our children. No unfortunate tragedy. This was murder. On Face Off at 9, 70 years into free India, have we failed our children? On Viewpoint at 10, 63 children dead. Will there be any political accountability ever?
Over the last 48 hours, blame game is on who should be held responsible and accountable for the deaths of 63 children in Gorakhpur's BRD Medical Hospital and College. The Chief Minister of Uttar Pradesh says the guilty will be punished, and these documents should help the administration do its duty well. CNN News 18 has accessed documents which nailed hospital principal's role. Remember, the principal, Rajiv Mishra's role, has been under the scanner. He has been suspended already. These documents clearly show that 3 months ago, in the month of May, member of Legislative Council C.P. Chand had written a letter addressed to the principal secretary of Uttar Pradesh Legislative Council, giving multiple instances of corrupt practices involving the principal. Documents show government promised investigation against the principal, but nothing really happened. And Shreya Dondial is joining us live from Epicentre, Gorakhpur. Shreya, the principal has been suspended. These documents clearly show that 3 months ago, an MLC who goes by the name of C.P. Chand had red flagged the role of the principal. He had talked about massive corruption in appointments, procurement of X-ray machines and other equipments. What happened post then? So when the government says that we didn't know, when the chief minister says I didn't know the sort of mess that the BRD Medical College was in, this is the document, Marya, that we have put out that nails that lie. Not only was the government of Uttar Pradesh fully aware of what exactly was going on inside the BRD Medical College, the matter was also raised on the floor of the house, that is the UP Assembly, and the person in charge of medical education in Uttar Pradesh, Ashutosh Tandon, had acknowledged the fact that there was a problem. He had promised this particular MLA that action will be taken. He had promised him an inquiry. What happened to that inquiry? That letter we have put out, if you see the date, is 10th of July. Exactly a month later, we see 32 children die in a span of 36 hours. And before I go to Pranshu, I just want to show our viewers that the cycle of death continues here at the BRD Medical College. Just take a look at that child who has just been released by the hospital. This is a child who is 14 years old. He was admitted with typhoid. Now his parents are taking him back wrapped in that blanket. The smallest coffins, as I always say, are always the heaviest to carry. And as we see these pictures, Pranshu, there is enough proof and more to suggest now, and these are documents that you have put out, that the government of Uttar Pradesh was fully aware about what was going on inside the BRD Medical College. They just chose to sit on the report and not do anything about it. Otherwise, does an investigation take more than a month? What happened? Did anything happen at all? Did an investigation happen as was promised? Shreya, I recall the press conference of Siddharthnath Singh. And what an irony, at the time when Siddharthnath Singh on his press conference on 12th was saying that the principal and the administration kept chief minister in dark and therefore he is placed under suspension. Sitting beside him was Ashutosh Tandon, his cabinet colleague, who in fact on 10th of July, as we have now documents to prove, has ordered inquiry against the very college principal. And who else was given this inquiry? The very same DG Medical Health Services, who is now part of the probe team. And what did complaint say? The complaint clearly said that principal is involved in corruption, he is not utilizing the college funds, and what's more, even his wife's role is under the scanner as far as the allocation of funds is concerned. Clear allegation was made that the money is not being used to purchase surgical and medical equipments. Had action been taken against him, this tragedy would definitely have been averted. So the government's lie has been nailed. The fact that government was aware for past 1 month that there is a large-scale corruption going on, and the complaint was against the very principal, now whom you have suspended. So where does the criminal negligence lie? It clearly lies at the doorsteps of Ashutosh Tandon, who is one of the most senior cabinet colleagues of UP Chief Minister. And as the UP administration right now is involved in Operation Cover-Up, I would urge them to see these pictures that are coming out of the BRD Medical College. Little children, 14 months old, 14 years old, 4 days old, all continuing to die for various reasons perhaps, but was the sort of cover-up that was given by the Uttar Pradesh government, was the sort of explanation given to us by the Uttar Pradesh government about why these children are dying, was that sufficient? There are some very inconvenient truths that the Uttar Pradesh government is trying to brush under the carpet. Pranshu has just brought to focus one of them. Here are some others that we have to put together for you.
Over 16 newborn dead, murdered even before they were named. But Chief Minister Yogi Adityanath is in denial. Encephalitis ki ladai. Accusing the media of carrying fake reports. Bahar baith kar ke keval fake reporting nahi, vastavik reporting aani chahiye. CNN News 18 decided to call the Chief Minister's bluff and prove him wrong. डॉक्टर ने बोला था कि इसको वेंटिलेटर की जरूरत है, वेंटिलेटर अगर इसको मिल जाएगा तो इसकी उम्मीद पूरी थी बचने की, चांसेस थी 100-80% चांसेस बच जाएगा. तो वहां जाने के बाद ये देखा गया कि ना तो ऑक्सीजन मिला ना तो वेंटिलेटर. चिट्ठियां फरवरी 28 से लिखनी शुरू करी हैं और हॉस्पिटल की तरफ से प्रिंसिपल ने एक ही बार जवाब दिया, क्योंकि उसके बाद तो उन तरफ से कोई जवाब ही नहीं है. 22 फरवरी को एक बार उनका जवाब आया था कि आपका हम बकाया पेमेंट करेंगे और वो नहीं है, फंड नहीं है, बट आपका बकाया पेमेंट हम अति शीघ्र करेंगे. उसके बाद कोई कॉरेस्पॉन्डेंस उनकी तरफ से हुई नहीं. So here's the reality for you, Mr. Chief Minister, one by one. The government maintains that not a single death happened because of lack of oxygen. But parents on record reveal that they were specifically told about the shortage of oxygen in the hospital. Dr. Kafil Khan, who was credited with saving many lives, has been removed, with the government accusing him of undertaking a private practice. But CNN News 18 has exposed how almost every doctor in BRD Medical College Hospital in Gorakhpur has not one or two, but at least four private practices. A systemic rot which the Yogi government has failed to end. The SSB too has confirmed that Dr. Kafil had requested them for a truck to carry oxygen cylinders. Dr. Kafil Khan, jo baal rog visheshajna hai Medical College Gorakhpur mein, wo swayam aaye the. अच्छा. और उन्होंने DI साहब से मुलाकात करके अनुरोध किया था कि सर हमें एक वाहन की आवश्यकता है जी. तो अगर उपलब्ध करा दिया जाए तो ऑक्सीजन के जो सिलेंडर हैं वो जल्दी से हमारे अस्पताल पहुंचने लगे. बट देयर आर क्वेश्चंस दैट द योगी गवर्नमेंट मस्ट आंसर. व्हाई वाज नो ऑटोप्सी कंडक्टेड ऑन 36 चिल्ड्रन हु डाइड ऑन 10th एंड 11th ऑफ ऑगस्ट? वाज देयर एन अटेम्प्ट टू हाइड द ट्रूथ? द गवर्नमेंट वाज क्विक टू गिव इटसेल्फ अ क्लीन चिट विद इन 2 आवर्स. Even if we were to believe that nothing went wrong, then why is the government shying away from ordering a judicial probe? Can an internal probe headed by the Uttar Pradesh Chief Secretary be expected to indict the UP government? If the government had nothing to hide, why did doctors at BRD Medical College ask relatives of dead children to leave quietly from the back door and not speak to the press? बाहर मीडिया मैम थी, इसलिए मुझे बोले कि मतलब बिना शोर शराबे किए हुए आराम से पीछे के रास्ते निकल जाओ और अपने गाड़ी से जाओ. No clear answers, only pre-scripted denials. The deaths have not lost because of oxygen supply. Babus sacked, but ministers shielded, and even after 3 days, no one pays for the deaths of 63 innocent children. Shreya, 63 children dead, many battling for their lives. Tell us, what is the medical facility right now in the BRD Medical College Hospital? What about the oxygen supply? Has that been taken care of? Well, it had to be taken care of, Marya. There are some 20 television crews and 60 journalists who are mapping every bit of the BRD Medical College. But what's the point of supplying all facilities when so many children have already died? Look how quick the UP government, Marya, was to give itself a clean sheet. On 12th of August is when two senior ministers of the government come here at the BRD Medical College. For 2 to 3 hours, they speak to the medical administration and then come out in a press conference giving themselves the clear chit. I have a simple question for them. Did any minister actually bother speaking to parents who have lost their children in this tragedy? They are people who have nothing to lie. The crux of the entire tragedy and the one question that has still not been answered is whether it was lack of liquid oxygen that led to these 30 deaths in 36 hours. The administration of this hospital has everything to hide. They are the ones who messed up. So logically speaking, should a government have relied
on the, what the principal was telling them or what the chief medical officer was telling them, or should the government have relied on the account of parents who have lost their children? These are people who had nothing to lose. So I think that is one grave mistake that the UP government has made, and I have a feeling this grave mistake will come back and haunt the Uttar Pradesh government led by Yogi Adityanath. Yogi Adityanath has advised the media, Marya, as you know, not to report fake stories. At one point he called it fake reporting. Fake reporting, I mean, I don't know on what basis he called it fake reporting, but it will be a good thing for him to do some reporting and legwork of his own as well. Go to the families of his own constituency. Remember, this was his constituency for 20 years. Gorakhpur is his backyard. These are people he know well, he knows well. These are people who know him very well. Just go and speak to the families of the victims and you will know what the truth is. It's a systemic failure, Shreya. India has failed its children again, and they... and we continue to fail them again and again with kind of questions that are being raised about, you know. So, Shreya, thanks so much for joining us. And Shreya continues to report from Gorakhpur. Tomorrow is the 70th Independence Day. Lots to celebrate, lots to cheer. But to those families who have lost their little ones, who have lost their infants, I think the state should explain something as to what really went wrong. We're slipping into a short break. Coming up next, the political story unfolding in Tamil Nadu. We'll get you details when we return. Sasikala's nephew, TTV Dinakaran, held a massive show of strength in Madurai today. He launched a scathing attack against the current Chief Minister Edappadi Palaniswamy and former Chief Minister O Paneerselvam, accusing them of being power hungry. This attack comes after the two factions of the AIADMK, remember, last week had passed a resolution sacking Dinakaran from the party. With that, we have come to the end of this edition of Epicentre. Tomorrow is Independence Day. Wishing you all a very happy Independence Day. Thanks so much for watching. India at 70. The horror of Gorakhpur, of man-made tragedy, stands out. 63 infants dead, and in the UPCM's own town. Apathy killed them. Systemic failure, or has the entire system failed us? Failed our children. No unfortunate tragedy. This was murder. On Face Off at 9, 70 years into free India, have we failed our children? On Viewpoint at 10, 63 children dead. Will there be any political accountability ever?